जेएसपी मोबाइल टेक्नीशियन में आपका स्वागत है। आज मेरे पास एक मोबाइल आया है ओप्पो कंपनी का। इसमें डिस्प्ले में खराबी है, डिस्प्ले टूट चुकी है पूरी। ये देखिए, अब हम उसमें नई डिस्प्ले डालेंगे। पहले बैक पैनल ओपन कर लेना है। ये देखिए, हमने बैक पैनल ओपन कर लिया है। अब बैक पैनल को सफाई करेंगे, पूरा क्लीन कर लेते हैं पहले। एक ग्लू रिमूवर मोटर है। हमने बैक पैनल अच्छे से क्लीन कर लिया है। इसमें अब हम साइड में रख देते हैं। हम मिडल पूरे क्लीन कर लेते हैं, सफाई कर लेते हैं मिडल का। अच्छे से क्लीन करना है। ये देखिए, हमने मिडल अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब हम पूरा स्क्रू खोलेंगे। स्क्रू खोल लेते हैं।
मैंने पूरा स्क्रू खोल लिया है। अब मैं उसका मिडल बाहर निकालूंगा। पहले सिम ट्रे निकाल लेना है। सिम ट्रे निकालने के बाद ये ऐसे खोल लेना है मिडल। मिडल निकल चुकी है। बैटरी कनेक्टर निकाल लेना है और एक कॉम्बो का बेल्ट भी निकाल लेना है। अब हम चेक करेंगे दूसरा फोल्डर लगा के। बैटरी लो है। चार्जिंग का सिंबल आ चुका है। थोड़ी देर चार्ज होने देते, फिर हम ऑन करके देखते हैं। ये देखिए ऑन हो चुका है, ऊपर लिखा हुआ आ रहा है। अब ये पूरा ऑन होगा। चार्जिंग पे ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। ये देखिए ऑन हो चुका है। अब हम उसकी टच स्क्रीन चेक कर लेते हैं, टच काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। ये देखिए टच काम कर रहा है हमारा। फोल्डर ओके है बिल्कुल। अब हम बैटरी का बेल्ट निकालेंगे और एक कॉम्बो का बेल्ट निकालेंगे। ये हम पुराने वाला कॉम्बो बाहर निकाल लेते हैं। कॉम्बो भी बोलते हैं, फोल्डर भी बोलते हैं, एलसीडी डिस्प्ले वो भी बोलते हैं। ये देखिए ये एमोलेड कॉम्बो है। ये देखिए एमोलेड कॉम्बो लगा हुआ था। अब कस्टमर ने बताया कि आप कोई बात नहीं है डुप्लीकेट कॉम्बो डाल दो, इसीलिए मैंने इंसल कॉम्बो लेके आया हूँ मार्केट से। देखिए यूनिवर्सल है पूरा। ये देखिए
एसपी घर की जाली है। जल्दबाजी नहीं करनी है, सही से निकालना है इसको। ये निकल चुकी है। ये अभी साइड में रखते हैं। अब हम फ्रेम को क्लीन करेंगे अच्छे से। एक बार हम उसका फिटिंग चेक कर लेते हैं कि फिटिंग कैसा आता है। ये देखिए इंसल में ऐसा फिटिंग आएगा। ये देखिए आप देख सकते हो फिटिंग। अब हम ये जाली फिटिंग करेंगे पहले। ये हमारी जाली बैठ चुकी है, अच्छे से बैठ चुकी है। अब हम ग्लू लगाएंगे फ्रेम में, अच्छे से लगाना है। कॉर्नर टू कॉर्नर लगाना है ग्लू। जैसे जैसे मैं लगाता हूँ वैसे आपको लगाते जाना है। ये हमने ट्यूब लगा लिए पूरे ग्लू। अभी ऐसे ही 30 या 1 मिनट रख देते हैं, क्योंकि हम तुरंत लगाएंगे ना तो फिर कॉम्बो ब्लैंक हो जाएगा। 1 मिनट वेट करेंगे, ट्यूब सूखने देते हैं पहले। तुरंत लगाए तो फिर ब्लैंक हो जाएगा, कहाँ से ट्यूब चली जाती है इधर से। 30 सेकंड वेट कर लेते हैं।
ये हमारा 30 सेकंड हो चुका है। अब हम चिपकाएंगे। ज्यादा दबाव नहीं देना है। ज्यादा दबाव देंगे तो फिर लाइन आ सकती है। ये हमारा कॉम्बो चिपक चुका है। अब हम उसका बेल्ट लगाएंगे कनेक्टर में। ये हमारा कनेक्टर बैठ चुका है। अब हम बैटरी का बेल्ट लगाएंगे। बैटरी का बेल्ट भी लगा चुके हैं। और ये देखिए इसकी फिटिंग कैसी आई। फिटिंग देख सकते हो आप। ये रबड़ है, आप लगाओगे नहीं तो फिर भी चलेगा। रख देते साइड में। कुछ बात नहीं है। आप लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो। मैं नहीं लगा रहा। अब हम मिडल फिटिंग करेंगे फ्रेम के साथ। ये देखिए हमारा मिडल फिटिंग हो चुका है अच्छे से। अब हम एक बार ऑन करके देख लेते हैं। बैटरी लो है। जब तक चार्जिंग हो जाता है तब तक हम स्क्रू फिटिंग कर लेते हैं। स्क्रू अच्छे से फिट करना है। और और स्क्रू उसी का ही होना चाहिए। अगर बड़ा हो गया तो डिस्प्ले डैमेज हो सकता है। बड़े स्क्रू में क्या होता है, घुस जाता है डिस्प्ले के अंदर। फिर लाइनिंग आने की समस्या हो सकती है।
इसीलिए जिस मोबाइल का स्क्रू है, वही स्क्रू डालें उसमें। ये पूरा लाइव वीडियो है, कोई एडिटिंग वगैरह कुछ भी नहीं है, पूरा लाइव है। अब हम कैमरा ग्लास लगा देते हैं पहले। अब हम बैक ढक्कन को ग्लू लगाएंगे। ये हमारा ग्लू लग चुका है बैक ढक्कन को। अब अच्छे से फिटिंग कर लेना है। ये देखिए हमारा फिटिंग हो चुका है। अब हम ऑन करके देख लेते हैं। ये देखिए क्वालिटी कैसी है।